Today we'll study a new chapter, that is electrochemistry, and we'll see the introductory part of the electrochemistry. First of all, I was just want to talk to you about electrolysis. If you remember your class 10th topic of electrolysis, it's related to that only, because over here it's coming electro, and electro means electricity. So what is electrochemistry? Electrochemistry is a branch of chemistry that deals with the conversion of chemical energy into the electrical energy. So what you are doing over here in this thing, the branch of chemistry, you are just converting your chemical energy to electrical energy. This was your branch of, you can say, chemistry that deals, or you are converting the chemical energy to electrical energy. Means we are giving you certain chemicals, and through that you are generating the electric current or the electrical energy. So vice versa. So this was a relationship was established between these twos, and that phenomena is known as your process, or the branch, basically branch of chemistry, is known as your electrochemistry. Now let's focus on few things over here about a very important concept of oxidation reduction. A general idea I'm just giving you. If you remember your oxidation part, you know that if I'm giving you oxidation is always the loss of electrons, and reduction is gain of electrons. So suppose if I am giving you Zn, right? So if it is losing two electrons over here, then only acquires a positive charge, then you always say, ma'am, there is a loss of electrons takes place, then we say it's oxidation. And if you remember about the reduction, when you are adding the electrons, like for example Cn was there, you were adding one electrons to it, it was giving you Cl minus, and this is the concept of reduction. But over here you have to focus that we will not focus on the non-metals part, we will see the cations, and then we'll see how it's happening. Like for example over here, the zinc is been there, it's a metal, and it's changing to its cation. Now suppose if I take copper as in cation. So over here it has, this indicates that two electrons were earlier, it was present, now it has lose that electron, that's why it is acquiring a positive two charge. So it will lose two electron, it will add up two electrons over here. So addition of electrons taking place, then it will again come back to a state of metal, and it is an atom of copper has been obtained. So that is what, that is a gain of electrons are taking place. So this concept is was reduction. So we have to focus on the metals part only, but initially the metals and the what you can say a cation of that metal. So what is the point arises that oxidation, we have seen the reduction part. Now we have come across one new terms, that is this thing also you have must understand about the redox reaction, a reaction in which simultaneously both reduction and oxidation reactions takes place together. This also you have seen. So if you see this, for example, agar hum koi reaction lete hai, Zn is there, it reacts with copper, it forms of iron, it give you, we definitely you have seen the step reactions of it. Zn was changing to the cation, and it was giving you Zn plus 2. This was the cation, and it was giving you the atom and give you the copper. So what is these states? You remember these ions, if you go back to your class standards, 10 standards, you remember then when they are in the ion form, it means they must be in the aqueous condition. मतलब पानी में आपने dissolve करा है, तभी इसने आपको ये respective ions दिए हैं. और जब ये condition है, तो इसका मतलब ये solid state में. तो आप इसको S से represent करेंगे, इधर भी आप S से represent करेंगे. तो ये basically एक पूरी reaction है redox की, जहाँ पर आपको ये मालूम हो गया, आप ये क्योंकि same है, you can put an arrow, and over here loss of electrons takes place. So this is what oxidation is taking place over here. And if you see these two terms, this and this one, because they both are similar to each other, yahan ion hai, ion se atom mein convert ho raha hai, electrons liye, then it going for reduction. So in the same case, it's in the same reaction, reduction and oxidation both are taking place, and this is a case of redox. Now in electrochemistry, ab ek thoda sa ek general idea dete hain, hum class 10th mein jaate hain, electrolysis mein. इलेक्ट्रोलिसिस में अगर आपको याद हो तो हम हमेशा एनोड कैथोड यूज़ करते थे, और रिएक्शन जो था एक सिंगल कंटेनर में ही होता था, उसी में रिडक्शन ऑक्सीडेशन दोनों हो रहा होता था. ठीक है, इफ़ यू रिमेंबर इट. सो रिडक्शन ऑक्सीडेशन दोनों हो रहा है लेकिन एक ही कंटेनर में. लेकिन इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में थोड़ा सिनेरियो चेंज है.
इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री के टर्म्स में यू हैव टू रिमेंबर कि ऑक्सीडेशन रिडक्शन बोथ आर टेकिंग प्लेस बट दे टेक्स प्लेस इन सेपरेट बीकर्स. ये जो रिएक्शन हो रही है ये एक ही कंटेनर में नहीं हो रही है, ये क्या हो रही है डिफरेंट डिफरेंट कंटेनर्स में हो रही है. यानी जिंक वाली है अलग कंटेनर में अलग बीकर में चल रहा है ये रिएक्शन, और ये रिएक्शन अलग चल रहा है. यू नीड टू हैव टू सेपरेट बीकर्स टू टेक प्लेस. ठीक है, सो दैट यू हैव टू सी ओवर हियर. एंड दीज टू बीकर्स, जैसे अगर आपने बीकर है लिए रखे, एक बीकर यहाँ एक बीकर, एक में जिंक का काम चल रहा है, जिंक की रिएक्शन वाला काम चल रहा है, एक में कॉपर वाला रिएक्शन चल रहा है. अब ये दोनों भैया इलेक्ट्रिसिटी पास होगी या कैसे आपस में जुड़े हुए हैं, तो एक यहाँ पर एक टर्म है वो है आपका सॉल्ट ब्रिज. ठीक है, तो इन दो बीकर्स को कनेक्टिविटी करी रखी है इनने किससे, सॉल्ट, आई एम राइटिंग इट, तो सॉल्ट ब्रिज. ठीक है, सॉल्ट ब्रिज से ये कनेक्टिविटी करी रखी है. ये एक यू ट्यूब फॉर्म में होता है, एक यू शेप्ड ग्लास ट्यूब होती है और उसी को हम सॉल्ट ब्रिज कहते हैं. इसमें काफ़ी चीज़ें होती हैं, दैट वी डिस्कस अबाउट इट, लेट्स फोकस ऑन इट वंस अगेन. नाउ यू आर गेटिंग माय पॉइंट. तो वी आर टेकिंग टू बीकर्स फॉर द इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री एंड द इन दिस वी आर गोइंग फॉर द इलेक्ट्रोकेमिकल सेल्स हम बनाएंगे. हम इसको देखेंगे, अभी मैं एक जनरल आइडिया आपको बता रही हूँ, इसको डिटेलिंग में हम लोग अच्छी तरह से पढ़ेंगे कि हम लोग यहाँ पे वी फोकस ऑन अ सेल एंड दैट इज़ योर इलेक्ट्रोकेमिकल सेल. ये जो बेसिकली ये मैंने डिज़ाइन करा है इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में, जो प्रोसेस मैं शो करूँगी यहाँ पे, ये एक सेल है, ये एक आपका इलेक्ट्रोकेमिकल सेल है. ठीक है, सो वील सी दैट वॉट दिस इलेक्ट्रोकेमिकल सेल इज़ हेल्पफुल. नाउ दिस पर्टिकुलर इलेक्ट्रोकेमिकल सेल यू हैव ऑलरेडी डिस्कस अर्लियर कि आप क्या कर रहे हैं, केमिकल एनर्जी को चेंज कर रहे हैं इलेक्ट्रिकल एनर्जी में. तो ये जो इलेक्ट्रोकेमिकल सेल है आपका, वो बेसिकली आपका क्या कर रहा है, आपकी केमिकल एनर्जी को एक इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर रहा है. अब बेसिकली वी आर फोकसिंग ऑन द टू टाइप्स ऑफ इलेक्ट्रोकेमिकल सेल्स, लेट्स फोकस ऑन इट. इलेक्ट्रोकेमिकल सेल्स जो हम देखेंगे, हम दो टाइप के अपना ले लेते हैं, जो हमारे में तो गैल्वेनिक सेल है कोर्स में, और वोल्टिक सेल इसको ये भी कहते हैं हम लोग. ठीक है, इसमें बेसिकली वही रिडॉक्स रिएक्शन आपका रहेगा और आप इजीली, और एक आप इसमें दूसरी चीज़ें देखेंगे वो है आपका बेसिकली यू हैव टू फोकस ऑन दिस पार्ट, देर इज नो नीड टू फोकस ऑन दिस पार्ट. वी फर्स्ट ऑफ ऑल सी दिस, देन वील डिस्कस अ स्मॉल हैंड ऑफ दिस पार्ट ऑल्सो. तो वो गैल्वेनिक सेल को देखते हैं क्योंकि इंपॉर्टेंट है, इसी से सब रिएक्शन न्यूमेरिकल्स चलेगा आपका. नाउ दिस इज अ वेल डिजाइन इलेक्ट्रोकेमिकल सेल ऑफ गैल्वेनिक सेल इज बीन देयर. देखो ये वी हैव टू बीकर्स ओवर हियर, दो कंटेनर्स हैं, एक में एनोड लगा हुआ है, एक में कैथोड लगा हुआ है. ये इन दोनों बीकर्स को कनेक्टिविटी करता है जो कि सॉल्ट ब्रिज है. सॉल्ट ब्रिज में ये याद रखना कि यहाँ नीचे आप कॉटन जो है उसको लगा देंगे, वो इसीलिए लगाएंगे कि लिक्विड ऐसा ना हो यहाँ से यहाँ पास हो जाए, वो चीज़ आपको नहीं करनी है. ठीक है, सो प्लीज़ इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कि कॉटन प्लग्स यू हैव टू प्लेस इट. एंड दिस सॉल्ट ब्रिज बेसिकली कंसिस्ट ऑफ अ सोल्यूशन ऑफ KCl एंड जेलेटीन, समटाइम्स NaCl ऑल्सो. ठीक है, सो जैसे अमोनियम नाइट्रेट है और अब जेलेटीन हमने यूज़ करा है, अगर जो है वो यूज़ कर सकते हैं. अब बेसिकली बाय वी आर यूजिंग अ कॉम्बिनेशन, जैसे KCl के साथ जेलेटीन आपने यूज़ कर ली, अमोनियम नाइट्रेट के साथ जेलेटीन हो गया कॉम्बिनेशन, या अमोनियम नाइट्रेट के साथ अगर आपने यूज़ कर लिया, तो दीज थिंग्स आर यूज इन द सॉल्ट ब्रिज. व्हाट इज़ द फिनोमेना, या बाय दिस इज बीन यूज. देखो पहली चीज़ है कि हमने सॉल्ट ब्रिज जो यूज़ करा है वो आपको मैंने पहले ही बताया रखा है कि यू आर पुटिंग अ कॉटन प्लग्स ओवर हियर. ठीक है, ताकि लिक्विड्स एक दूसरे से मिक्स ना हो, इधर से उधर ना जाए. ठीक है, वन थिंग इज़ वेरी इंपॉर्टेंट टू इट. And second point of it is you have to maintain that these things, this you know that KCl, ये देखो ये सब electrolytes आप use कर रहे हैं, और electrolytes आप जब अगर थोड़ा solution बनाएंगे तो liquid form में हो जाएंगे, तो ये thick paste बना लें, इसीलिए we add gelatin to it, तो इसीलिए thick paste हो जाता है. ठीक है, now what is the importance of this salt bridge, that is one of the important scenario ki why we need this salt bridge, that is thing. Dekho jo salt bridge hota hai wo basically it completes the electric circuit, aapka proper ek circuit generate ho pata hai, isiliye aap isko yahan pe use karte ho. second point ye hota hai ki dono solution mein jo electrically neutrality hai wo same rahe. तो दीज टू थिंग्स आर मीन्स, ये दो सेल्स हैं, ये दो हाफ सेल्स हैं, क्योंकि एक जगह ऑक्सीडेशन लेगा, एक तरफ रिडक्शन लेगा, तो एक आपका जो इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी होती है वो मेंटेन रहती है इस सॉल्ट ब्रिज के थ्रू.
ठीक है, दैट्स वाई वी ऑलवेज पुट दिस सॉल्ट ब्रिज इन इट. एंड इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट दैट दिस सॉल्ट ब्रिज इज़ हेल्पफुल इन, सो सॉल्ट ब्रिज इज़ हेल्पफुल इन जस्ट पासिंग द इलेक्ट्रिक करंट फ्रॉम वन कंटेनर टू अदर कंटेनर. इन दोनों को सेपरेट करता है और इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी रहे, इलेक्ट्रिसिटी आराम से पास कर सके. ठीक है, नाउ द वेरी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट अराइजेस. नाउ वी हैव टू फोकस ऑन दीज थिंग्स. नाउ यू विल सी अ डिफरेंट थिंग्स. एनोड, इन क्लास 10th यू हैव सीन दैट एनोड वॉज पॉजिटिवली चार्ज एंड कैथोड वॉज नेगेटिवली चार्ज, बट इट इज़ जस्ट रिवर्स ऑफ इट. ये नेगेटिव रहेगा और ये आपका पॉजिटिव रहेगा. ठीक है, ये आपका आपकी कनेक्टिविटी है. अगर आप बहुत ध्यान देखें, वोल्टा मीटर भी यहाँ लगा रहता है. इलेक्ट्रॉन्स फ्लोज करते हैं एनोड से कैथोड की तरफ. ठीक है, सो द इलेक्ट्रॉन्स, देखो यहाँ साइन भी दिया रखा है, तो इलेक्ट्रॉन्स आर बेसिकली मूविंग फ्रॉम एनोड टू कैथोड. दिस थिंग यू हैव टू कीप इट, यू सी एवरीथिंग इन द डेस्टन. और एक बात इसमें बहुत ध्यान रखना है इस डायग्राम में, यहाँ पे दो चीज़ें हैं, एक है इलेक्ट्रॉन का फ्लो और एक होता है करंट का फ्लो, यानी इलेक्ट्रिक करंट का फ्लो. ये दोनों एक दूसरे के ऑपोजिट चलते हैं. अगर इलेक्ट्रॉन इज मूविंग फ्रॉम एनोड टुवर्ड्स कैथोड, दिस थिंग यू हैव टू कीप इट, आई राइट ऑन एवरीथिंग, आई एम जस्ट टेलिंग यू ओवर. सो इट मूव्स फ्रॉम एनोड टू कैथोड, करंट इज रिवर्स टू इट, यानी करंट कहाँ से मूव करेगा, कैथोड से एनोड की तरफ. यानी इलेक्ट्रॉन कहाँ से मूव कर रहा है, एनोड टू कैथोड, एंड इलेक्ट्रिक करंट इज मूविंग, इज रिवर्स ऑफ इट, इट्स मूव फ्रॉम कैथोड टू एनोड. सो दिस थिंग यू हैव टू कीप इट इन माइंड. वी विल सी अ रिएक्शन पार्ट ऑल्सो ऑफ इट एंड हाउ इट्स हैपनिंग. लेट्स फोकस ऑन इट. नाउ दिस डायग्राम विल शो यू मोर स्पेसिफिक. सो एनोड्स इज हियर, it's negatively charged, cathode is being there, it's positively charged, you can see the flow of current. मैंने अभी बताया था ना, current flow from cathode towards anode and electrons move from anodes towards cathode. So everything has been there, two half cells are been there over here. एक तरफ oxidation होगा, एक तरफ reduction होगा, वो भी हम देखेंगे कैसे क्या हो रहा है. अभी हमने यहाँ पर देखा anode is negatively charged over here and यहाँ पर we are putting an electrode of zinc. ठीक है, देखो जिंक का है और जिंक जो है यहाँ पे जो आपका दे रहा है एनोड. आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू दैट वी वर यूजिंग जिंक. जिंक आपने एक इलेक्ट्रोड दी थी, उसमें से दो इलेक्ट्रॉन्स लूज करे और वो Zn+2 उसने कैटायन आपका बना लिया. अब यहाँ पे आप देखिए लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन हो रहा है. एनोड इज नेगेटिवली, ठीक है, एनोड नेगेटिव है यहाँ पे, इट्स नॉट पॉजिटिव. दो इलेक्ट्रॉन लूज कर रहा है तो यहाँ पे लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हो रहा है. यानी एनोड पे क्या हो रहा है, एनोड इज शोइंग योर ऑक्सीडेशन. सो ओवर या वाई इट्स ऑक्सीडेशन, लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन्स टेक्स प्लेस. नाउ लेट्स टॉक अबाउट द कैथोड. कैथोड इज पॉजिटिवली ओवर या, ठीक है. कैथोड में हमने एक रखा है कॉपर, कॉपर का सोल्यूशन रखा है, कॉपर सल्फेट, तो वो कॉपर आयन्स अंदर हैं उसमें. अब देखो मैंने तुम्हें बताया था कि जब मूवमेंट होता है तो इलेक्ट्रॉन्स जो मूव करते हैं, इलेक्ट्रॉन्स जो हैं एनोड टू कैथोड मूव कर रहा है इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है. एनोड ने देखो लूज करे तभी वो कैथोड तक पहुँचेंगे, ठीक है. कैथोड में आपके पास कैटायन है, उसने वही दो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करे और उसने कॉपर मेटल बना लिया आपका, ठीक है. तो यहाँ पे क्या हो गया है, एडिशन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स टेक्स प्लेस, इट्स मीन रिडक्शन. नाउ यू मस्ट बी फेमिलियर विद फ्यू पॉइंट्स ओवर हियर कि एनोड इज़ नेगेटिवली चार्ज, ऑक्सीडेशन इज टेकिंग प्लेस इन एनोड, कैथोड इज़ पॉजिटिवली चार्ज एंड इट इज़ रिडक्शन इज बीन टेकिंग प्लेस बाय एडिशन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स. सो देर इज़ अ स्मॉल की विच वी कैन मेक इट विद दिस पार्ट. अब इन दो रिएक्शंस को हम हाफ सेल्स में, ये बेसिकली हाफ सेल्स, इसको भी हम डिटेल में देखेंगे, अभी हम जनरल देख के चल रहे हैं. Now children, we have seen this thing that this anode and cathode was separated by a salt bridge. मैं salt bridge का ही ऐसे निशान लगाया है, दो पैरेलल, इसको salt bridge आपका indicate कर दिया है. अब anode में आपने देखा था कि anode में क्या क्या चीज़ें, देखो ये दो अलग अलग beakers थे. अगर मैं वापस जाऊँ तो if you see I have made two different beakers. So two different beakers showing two different reaction. तो half cell ये है, half cell ये है, ये anode का half cell है, ये cathode का half cell है, ठीक है. तो अब हम यहीं वापस आते हैं अपनी जगह में. सॉल्ट ब्रिज से वी आर सेपरेटिंग एनोड एंड कैथोड. एनोड जो है वो आपका, आप अभी मैंने आपको बताया था कि ये नेगेटिवली है, ये नेगेटिव पोल होता है इसका, ठीक है. और इसका क्या था, आपका पॉजिटिव पोल से कनेक्टेड था. अब हम यहाँ पे कुछ चीज़ों पे ध्यान देंगे कि कैथोड में, एनोड में हो क्या रहा था. एनोड जो था वहाँ पे आपका लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन्स वॉज टेकिंग प्लेस, ऑक्सीडेशन वॉज टेकिंग प्लेस, और कैथोड में गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स वॉज टेकिंग प्लेस, जिसके वजह से वी वर सीइंग दैट रिडक्शन वॉज टेकिंग प्लेस.
प्लस देर इज अनदर थिंग, अभी हम शॉर्टकट लिख रहे हैं, ठीक है, ये हम हमेशा लेफ्ट साइड में ही एनोड लिख रखेंगे, और ये आपका राइट, ऐसे होता है ना, मैं राइट हैंड से लिख रही हूँ, तो कैथोड आपका आप राइट साइड में ही लिखेंगे, ठीक है, कैथोड को हमेशा राइट पे बनाइएगा, ये याद रख लीजिए, थोड़ा आपको हेल्प करेगा ये, और लेफ्ट साइड में आप एनोड्स को रखेंगे, ठीक है। ये एक जनरल आइडिया था जो हमने एक्सप्लेन करा है। अब एनोड में क्या हो रहा है, एनोड में, एनोड हाफ सेल आप लिखते हैं इसको, कैथोड को क्या लिखते हैं, कैथोड हाफ सेल, ये शॉर्टकट्स हैं विच आई एम टेलिंग यू। नाउ अगेन वी आर फोकसिंग ऑन इट, एनोड और कैथोड, क्योंकि वहाँ पेज मेरा ख़त्म हो गया है, दैट्स व्हाई आई एम राइटिंग अवे। एनोड में आपने देखा था कि हमने जिंक को यूज़ करा था, ठीक है, ZN हमने यूज़ करा था, वो चेंज हो रहा था ZN+2 में, ये सॉलिड स्टेट था, ये आयंस आपको कब मिले, एक्वस कंडीशन में, ठीक है, और ये आपका सॉल्ट ब्रिज से सेपरेटेड है, यहाँ पे आपने कॉपर का आयन लिया था जो आपको चेंज करा था कॉपर में, ये आपको एक्वस कंडीशन में रहेगा, ये आपको सॉलिड कंडीशन में रहेगा, ये सब चीज़ें आपको पता होनी चाहिए क्योंकि इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, देन ओनली यू कैन सी टू इट। नाउ व्हाट इज़ हैपनिंग ओवर हियर, लेट्स सी, लाइक इफ सपोज आई हैव राइट डाउन दिस रिएक्शन, तो ZN में लिखूंगी और ये सॉलिड स्टेट होता है, ठीक है, अभी हमने देखा एक एक सिंगल लाइन से इसको सेपरेट करेंगे, फिर ये ZN+2 है, ये क्या है, एक्वस कंडीशन में, कभी के बुक्स में एक्वस लगा होता है, कभी कभार वन मोलर सोल्यूशन बनता है, ठीक है, मैंने इसलिए और लगा दिया, लगा हुआ है तो कंफ्यूज मत होइएगा। सॉल्ट ब्रिज के लिए डबल लाइन आप लगाएंगे इसे, फिर आप क्या कॉपर है आपका जो आयन के फॉर्म में, ये चाहे आपका एक्वस लिखा हो या फिर मैं कह रही हूँ, मैं आपको चलिए नीचे लाइन लिख दूँगी इसकी, ठीक है, फिर एक सिंगल लाइन CUS, यानी इसी चीज़ को आप ऐसे लिख सकते हैं ZNS सेपरेटेड ZN+2, मैंने कहा ना अगर एक मोलर का सोल्यूशन होता है एक मोल का, Cu+2 Cu और ये सॉलिड स्टेट, ठीक है, तो डोंट गेट कन्फ्यूज, ये एक आपकी सेल रिएक्शन है जो आप लिखते हैं यहाँ पे, आपको ये एनोड का हाफ सेल के रिलेटेड आपको बता रहा है, ये कैथोड हाफ सेल के रिलेटेड आपको बता रहा है, ठीक है, सो प्लीज़ डोंट गेट कन्फ्यूज, आई एम अगेन एंड अगेन टेलिंग यू। बेसिकली देखो एक चीज़ और, यहाँ देखो ये जो सिनेरियो है कब हो रहा है, यहाँ पे ये किस स्टेट में है, ये है एनोड इलेक्ट्रोड के केस में, ठीक है, इलेक्ट्रोड के केस में है, और ये केस क्या है आपका, एनोड इलेक्ट्रोलाइट, यहाँ देखिए आप, इट्स कैथोड इलेक्ट्रोलाइट, और ये क्या है आपका, कैथोड आपका इलेक्ट्रोड, क्योंकि भाई सॉलिड स्टेट में कब होगा, ये तो क्लास टेंथ में भी मालूम था, अगर याद करो जब हम लोग यहाँ लेते थे अपना, जब तक मैं कहती थी ना सोल्यूशन के अंदर हैं तो इलेक्ट्रोलाइट के अंदर हैं तो ये आयंस शो कर देंगे, और जैसे ही इलेक्ट्रोड से पहुँचते हैं तो वो सॉलिड स्टेट में कन्वर्ट हो जाते हैं, तो वो इलेक्ट्रोड्स की तरफ, मतलब यहाँ पर क्या है, इलेक्ट्रोड है सॉलिड स्टेट में, वही चीज़ तो दिखा रहे हैं यहाँ पर, और जब वो यहाँ पर है तो वो इलेक्ट्रोलाइट के स्टेट पर है और एक्वस कंडीशन के स्टेट में, तो वही चीज़ तो दिखा रहा है आपको, तो प्लीज़ एवरीथिंग इज़ कमिंग फ्रॉम योर टेंथ ओनली, बट इट्स ओनली अ ब्रॉडर फॉर्म इज बीन देयर दैट यू हैव टू कीप इट इन माइंड, ठीक है, और ये तो बात क्लियर है सबको, ये नेगेटिव पोल है, ये पॉजिटिव पोल है, दिस इज़ द जनरल आइडिया और द कॉन्सेप्ट हाउ यू कैन डिस्कस ऑफ इट। नाउ लेट्स अगेन टॉक इट अबाउट दिस थिक एनोड पार्ट। एनोड में आपने देखा था ऑक्सीडेशन हो रहा है, मैंने आपको बताया था ये हाफ सेल्स हैं, या तो आप इसको कह दीजिए एनोड हाफ सेल, भाई रिएक्शन हो रही है, ठीक है, सॉरी हाफ सेल, या इसको एनोडिक, ठीक है, हाफ सेल, या क्योंकि यहाँ पे क्या चल रहा था आपका ऑक्सीडेशन, तो ऑक्सीडेशन हाफ सेल ज़्यादातर आपको यही दिखेगा। अब कैथोड में अगर हम बात करते हैं तो कैथोड में आपको आपका रहेगा कैथोडिक हाफ सेल, या फिर आप ये भी कह सकते हैं रिडक्शन हाफ सेल, ठीक है, ये थोड़ा सा ध्यान देना है, तो ये प्लीज़ डोंट गेट कंफ्यूज, ज़्यादातर आपको यही टर्म्स ज़्यादा दिखेंगी, तो दिस वे यू कैन रिप्रेजेंट। एंड प्लीज़ ये जो पॉजिटिव और नेगेटिवली चार्ज जो हम दे रहे हैं एनोड को, तो एनोड इज़ नेगेटिव पोलैरिटी शो करता है, कैथोड जो है वो पॉजिटिव पोलैरिटी शो करता है, ठीक है, थोड़ा सा ये डिफरेंट है, दिस थिंग यू हैव टू कीप इट इन माइंड। ना फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, यू नो आई हैव ऑलरेडी मेंशन यू दैट इट्स बीन देयर फ्रॉम एनोड टूवर्ड्स कैथोड, एंड योर फ्लो ऑफ करंट इज़ फ्रॉम कैथोड टू एनोड।
Now today we will study in this the half cell reactions and the net cell reactions. Now children, we will focus on it. Let's start once again. If you remember this portion, I am just writing a shortcut one. This you will not write. I am just telling you that how we will do this reaction. If you remember that we were seeing that two of the electrons was lost and it was giving you this thing. Zn plus 2 was there. And it was your solid state and this was your aqueous condition. This reaction can be written in this manner, but it is better that you write down in this manner when you put your electrons towards this side. ठीक है, ऐसे लिखना, हमेशा ऐसे ही होता है बोर्ड में. तो यहाँ पे क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन हो रहा है. तो यहाँ से आपने क्या नाम लिखा है, ऑक्सीडेशन हाफ सेल रिएक्शन. ठीक है, यही अभी ली थी हमने रिएक्शन, उसी को हमने लिख दिया. अब नेक्स्ट पॉइंट हमारा है कॉपर वाला, जिसे हमने अपनी उसके लिए कॉपर एक्वस कंडीशन एंड इट विल टेक टू इलेक्ट्रॉन्स, इट विल गिव यू जीरो. ठीक है, ये एक्वस कंडीशन में है, ये आपका सॉलिड है, क्योंकि हमने आपको इक्वेशन में एक्वस सॉलिड लिखा, जो आपको दिया जाए आपको वही लिखना है. ठीक है, सो दिस कैन बी रिटन इन दिस मैनर. Instead of writing electrons over here, you put it this side. When it will come this side, it will becomes negative sign will be there. So reduction, addition of electrons taking place. तो ये क्या हो गया आपका, reduction half cell. These two reactions you will take this one and this one, because now just now obviously see this over here, both the electrons are equal. अगर unequal होंगे तो आपको उतना multiply करना है table में. अब over here it's equal, we'll take this reaction also. तो आपने ये दोनों reaction जब आप इनको equate करेंगे तो भाई electrons तो हैं, एक positive negative, ये आपके हट जाएंगे. ठीक है, तो आपकी जो overall reactions आप चाहें तो दोनों को ऐसे करके लिख सकते हैं, एक साथ लिख लीजिए. ठीक है, टू इलेक्ट्रॉन्स, इक्वेशन वन एंड टू यू आर राइटिंग टुगेदर, सी यू एस माइनस टू इलेक्ट्रॉन्स. नाउ दिस वे यू कैन राइट डाउन जो आपका नेट सेल रिएक्शन है वो कैसी होगी, जेड एन प्लस सी यू प्लस टू. ठीक है, ये प्लीज़ लिख लेना कि ये एक्वस कंडीशन है, ये सॉलिड स्टेट में छूटना नहीं चाहिए, नंबर्स विल बी डिडक्टेड. Zn plus 2 aqueous condition plus CuS. अभी मैंने बोला है ना कि भाई एक नेगेटिव है पॉजिटिव है, तो केमिस्ट्री में हम ये काटते नहीं हैं, कैंसिल नहीं करते, बट इट इज़ अंडरस्टूड दैट इट इज़ बीन रिमूव्ड. सो दिस वे यू विल राइट डाउन, दिस विल बी योर, ये क्या हो जाएगा आपका, नेट सेल रिएक्शन. ठीक है, दिस विल बी योर नेट सेल रिएक्शन. ये आपकी इंडिविजुअल सेल, ये जो आपको क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा था कि राइट द हाफ सेल रिएक्शन, तो हाफ सेल रिएक्शंस क्या हैं आपकी, ये हैं, ये है आपकी ऑक्सीडेशन हाफ सेल रिएक्शन, रिडक्शन हाफ सेल रिएक्शन. नेक्स्ट आई आस्क यू नेट सेल रिएक्शन, तो नेट सेल रिएक्शन इज दिस थिंग. ठीक है, जो ओवरऑल आप लिखेंगे, तो दिस वे यू विल मेक योर रिएक्शंस, इट्स ओके विथ यू. अब सपोज बाई चांस अलग कोई रिएक्शन ले लें. नाउ दिस इज रिडक्शन हाफ, देखो ये मैंने वही रिएक्शन एक नया लिखा. So in this part we have already seen the oxidation cell reaction. This is new, I am just writing it. So this is the previous one, this portion we have discussed earlier, but Ag plus, which is changing to Ag as a solid state. So you know it will take one electron and it will form you the solid part. So it is addition of electrons taking place, so it's reduction half cell reaction. Now you have to focus it very, this thing, it's a different case, because over here there are two electrons, over here it's one electron only, so you have to balance the electrons. So for that I have already just now mentioned, you multiply this equation by 2, so you have to make it like that, ki multiply it to, by 2. So first of all you take, write down these two reactions over here. Theek hai, is electrons ko change aap kar dijiye. Instead of writing it, I have said na ki you write it in this manner. Zn plus 2 aqueous condition, then it gives you plus 2 electrons. Ab yahan pe Ag aqueous condition hai, yahan pe it's giving you Ag as a solid state and one electron. But over here again I am telling you, instead of writing one electron, this far far better that when you keep it over here, it changes to minus 1, you multiply by 2. तो ये 2 मल्टीप्लाई करोगे, इक्वेशन आपकी बिल्कुल चेंज हो जाएगी, ये 2 का केस हो जाएगा. अब आप इक्वेशंस को लिखेंगे, ये आपका Zn है सॉलिड स्टेट में, प्लस ये ट्वाइस 2 से मल्टीप्लाई है, तो 2 Ag प्लस एक्वस कंडीशन गिव यू Zn प्लस 2 एक्वस कंडीशन प्लस ट्वाइस ऑफ AgS. ठीक है,
ये आपकी कंडीशन हो जाएगी, ये आपका नेट सेल रिएक्शन। आई थिंक बोथ द पार्ट वी हैव कवर अप, सो प्लीज़ ट्राई टू कवर दिस पार्ट, हाउ टू राइट डाउन द हाफ सेल रिएक्शंस, हाउ टू राइट डाउन द नेट सेल रिएक्शंस। सो दिस पोर्शन वी हैव कवर एंड नाउ वी विल फोकस ऑन द अदर टॉपिक्स इन द नेक्स्ट वीडियो। प्लीज़ कंप्लीट दिस पार्ट एंड दिस इज़ द बेस ऑफ योर इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री एंड द गैल्वेनिक सेल।